रामन का शोर, ओशो की शैली में एक कहानियत। एक बार की बात है, एक युवक था, नाम था अनीश। भीड़ में रहता था, लोगों से घिरा रहता था, पर भीतर से बहुत अकेला था। उसका मन कभी चुप नहीं रहता था। सुबह उठते ही विचारों का शोर, क्या बनूंगा, लोग क्या कहेंगे, कल जो हुआ वो क्यों हुआ, आने वाला समय कैसा होगा। दिन में काम करता, रात में सोना चाहता, पर मन जैसे ढोल पिटता रहता। एक रात उसने आईने में खुद को देखा। आंखों के नीचे काले घेरे थे, चेहरे पर थकान थी। उसने खुद से कहा, मैं चुप क्यों नहीं हो पाता। जब गुरु से मिलन किसी ने उसे बताया, पहाड़ों में एक संत रहते हैं। वो किसी को उपदेश नहीं देते, बस मौन में बैठते हैं। अनीश वहां पहुंचा। संत एक पेड़ के नीचे बैठे थे, आंखें बंद, सांस हल्की, चारों ओर गहरा सन्नाटा। अनीश बोला, गुरुदेव मेरा मन बहुत शोर करता है, मैं शांति चाहता हूं। संत मुस्कुराए, उन्होंने आंखें नहीं खोली, बस कहा, क्या तुमने कभी शोर को ध्यान से सुना है। अनीश चौंक गया। काम शोर से भागने की भूल। संत बोले, तुम मन से लड़ते हो, तुम उसे चुप कराना चाहते हो, यही लड़ाई शोर बन जाती है। फिर उन्होंने पास रखे झरने की ओर इशारा किया, क्या तुम झरने को रोक सकते हो। अनीश बोला, नहीं, पर अगर तुम बैठकर सुनो तो कुछ देर बाद झरना शोरमय संगीत बन जाता है। साथ एकने की कला, संत ने कहा, मन का शोर मिटाना नहीं है, उसे देखना है। जब विचार आए देखो, कहो अच्छा, वो ये विचार आया, बस इतना। जो देखा जाता है वो धीरे धीरे कमजोर हो जाता है। अनीश ने पूछा, पर विचार बहुत तेज आते हैं। संत हंसे, आकाश में बादल तेज आते हैं, पर क्या आकाश परेशान होता है। लिया मौन का पहला स्वाद। अनीश वहीं रुक गया। रोज सुबह पेड़ के नीचे बैठता, सांस आती जाती देखता। विचार आते, वो बस देखता। पहले दिन शोर और बढ़ गया, दूसरे दिन मन थक गया,
तीसरे दिन एक पल आया जहां कुछ भी नहीं था। कोई सवाल नहीं, कोई डर नहीं, सिर्फ होना। अनीश की आंखों से आंसू बह निकले। जो अंतिम सत्य संत ने आखिरी दिन कहा। मन का शोर दुश्मन नहीं है, वो सिर्फ ऊर्जा है जिसे तुम गलत दिशा में बहने देते हो। जब तुम शोर से दोस्ती कर लेते हो तो मौन अपने आप उतरता है। मौन लाया नहीं जाता, मौन प्रकट होता है। हर अंत नहीं, शुरुआत। अनीश वापस लौटा। शहर वही था, काम वही था, पर भीतर कुछ बदल चुका था। अब मन बोलता वो सुनता, मन चुप होता वो मुस्कुराता। उसने जाना शांति बाहर नहीं मिलती, शांति तब आती है जब मन का शोर सुना जाता है। या मन का शोर क्यों होता है? आने वाले सोचे बड़ पिछता। हम इसकी चिंता मोबाइल सोशल मीडिया। नींद की कमी से मन में लगातार आवाज चलती रहती है। अगला मन का शोर रोकने के आसान उपाय ही श्वास बन जान दे।